कल कितना उठा? इतना और अभी जो हमने पहले उठाया था तो अब कितना जा रहा है? बस ठीक है। और अभी अगर उठाएंगे कितना होता है? चल के देखा, चल के चल सही है। सही है, थोड़ा चल के सही है। अब साइड कर सांस लो, छोड़ो, सीधे हो जाओ। ठीक है, फिर से पैर उठाओ। इस वाले बात और यहाँ पर सांस लो, छोड़ो, सीधे हो। ढीला, चलो चल कैसे निकलेंगे? जब आप हमारे पास आए थे कल, मैं और अब में क्या बदलाव? बहुत बदलाव है। क्या क्या बदलाव? आराम है कभी। पहले तो दर्द कर रहा था ज़्यादा उठाने पे, तो अभी नहीं दर्द कर रहा है। और चलने में चलने टेढ़े में होके तो चल रहे थे? हाँ, अभी तो सीधे चल रहे हैं। सीधे चल रहे हो? हाँ। कोई खास दिक्कत तो नहीं? नहीं, कोई खास दिक्कत नहीं। अभी जब पैर उठाया था हमने कल आपका, तो इतना सा उठ रहा था बस। हाँ, अभी तो ज़्यादा उठ रहा उसके है। बाद पेन था, अभी ज़्यादा उठ रहा है। ज़्यादा उठ रहा है। उतना खास तो नहीं है कुछ? नहीं, परसेंटेज में कितना ठीक है कल से? कल से लगभग 100 में लगभग 20% आराम है काफ़ी। 20% बेटर है हाँ, ना? हाँ, वैसे इतनी खास कोई दिक्कत अब नहीं हो रही। हाँ, दिक्कत